नमस्कार साथियों, मैं हूं सुधीर पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं किसान न्यूज 17। आइए आप लेते हैं जनपद पीलीभीत, जहां हमारे जिला रिपोर्टर धर्मवीर जी की खास रिपोर्ट। पूर्व विधानसभा प्रत्याशी बीसलपुर जनपद पीलीभीत किसानों, महिलाओं, गरीबों की बुलंद आवाज आयरन लेडी बहन दिव्या गंगवार जी ने आज कई गाँव का दौरा किया। साथियों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब के लिए घंटे वाले बटन दबाइए, वीडियो पर कमेंट करिए, लाइक करिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। विश्वास करना भारी रहता है। पहली बार आए, जैसे सब लोग छोड़ कर चलेगा तो छोड़ के ना चले जाओ, ये वाला डर लोगों में बहुत ज़्यादा था। तो इस चीज़ को गलत ही नहीं मानते। ठीक है, आपका अंदर था, आज आपको लगा तो आप खुद चल कर आए, आपको कहीं ना कहीं लगा कि हमने गलत करा पिछली बार, अब साथ में आना चाहिए। तो हमें चीज़ बहुत अच्छी लगती है। जब हमारे रिपोर्टर धर्मवीर जी ने उनसे बात की तो दिव्या गंगवार जी ने कहा वह किसानों के साथ, गरीबों के साथ, नौजवानों के साथ, महिलाओं के साथ मजबूती से साथ खड़ी हुई है। उनके हक अधिकार की लड़ाई लड़ने की हमेशा तैयार हैं और अगर उनको मौका मिला 2022 में वो संपूर्ण विकास कराने का संकल्प लेते हैं। और उन्होंने कहा कि एक बार मैं चुनाव लड़ चुकी हूं, दोबारा भी लड़ूंगी और आप लोगों का सहयोग चाहिए। और मैं यहाँ की बेटी हूँ, बीसलपुर को छोड़ के जाने वाली नहीं हूँ। बीसलपुर मेरा घर है, मेरे अपने लोग हैं, मेरा क्षेत्र है। इसलिए सभी साथियों से निवेदन मेरा भी है कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा शेयर करिए और इसको सब्सक्राइब कर लिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।